ଆମେମାନେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ଯେପରି ଷଷ୍ଠ ଶ୍ରେଣୀର ଜ୍ୟାମିତିରେ ମୌଳିକ ଧାରଣାର ତୃତୀୟ ଭାଗର ଏକ ଭିଡ଼ିଓରେ ସେହିପରି ଭାବେ ସପ୍ତମ ଶ୍ରେଣୀର ମୌଳିକ ଜ୍ୟାମିତିକ ଚିତ୍ରର ପ୍ରଥମ ଭାଗର ଭିଡ଼ିଓରେ ତ୍ରିଭୁଜ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଆଲୋଚନା କରି ଆସିଛନ୍ତି। ତେବେ ଏପରି କ୍ଷେତ୍ରରେ ତ୍ରିଭୁଜକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଆମେ କ'ଣ କହୁଥିଲୁ ନା ତିନୋଟି ସରଳ ରେଖାଖଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ଆବଦ୍ଧ ଚିତ୍ର ଯାହାର ତିନୋଟି ବାହୁ ତିନୋଟି ଶୀର୍ଷବିନ୍ଦୁ ଏବଂ ତିନୋଟି କୋଣ ଥାଏ ତାହାକୁ ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜ କହିଥାଉ। ତିନୋଟି ଶୀର୍ଷବିନ୍ଦୁ କହିଲେ ଆମେ ଏ ବି ସି କୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ସେହିପରି ଭାବେ ତିନୋଟି ବାହୁ ଲେଖିବା ସ୍ଥଳରେ ଆମେ ଏ ବି ବାହୁ ବା ବି ଏ ବାହୁ ବୋଲି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିବା, ବି ସି ବାହୁ ଅଥବା ଏହାକୁ ସି ବି ବାହୁ ବୋଲି ମଧ୍ୟ ପଢ଼ାଯାଇପାରେ। ସେହିପରି ଭାବେ ଏ ସି ବାହୁ ବା ଏହାକୁ ଆମେ ସି ଏ ବାହୁ ବୋଲି ମଧ୍ୟ ପଢ଼ିଥାଉ। ତେବେ କୋଣକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ପଢ଼ିବାକୁ ଯାଇ ଏହିପରି ଭାବେ ପଢ଼ିପାରିବା, ଯେପରି ଏ ବି ସି କୋଣକୁ ଆମେ ବି କୋଣ ବୋଲି ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ ଏବଂ ଏହି ବି କୋଣକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସି ବି ଏ କୋଣ ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିଥାଉ। ସେହିପରି ଭାବେ ତ୍ରିଭୁଜର ଆଉ ଏକ କୋଣ ସି କୋଣକୁ ଆମେମାନେ ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ କରିପାରିବା ଏ ସି ବି କୋଣ, ସେହିପରି ଭାବେ ବି ସି ଏ କୋଣ, ଆଉ ଏକ କୋଣ ଯେପରି ଏ କୋଣକୁ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଆମେ ଏପରି ସ୍ଥଳରେ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିବା ଯେପରି ବି ଏ ସି କୋଣ, ସେହିପରି ଭାବେ ଲେଖିପାରିବା ସି ଏ ବି କୋଣ। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ଥଳରେ ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜରେ ଥାଇ ଏହାର ଅନ୍ତର୍ଦେଶକୁ ଚିହ୍ନିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ତେବେ ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜଟିଏ ଅଙ୍କନ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି ଯାହାକି ଏକ ସମତଳ ଉପରେ ଅବସ୍ଥିତ ଅଟେ, ଏହାକୁ ତୁମେ ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ ଦେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରୁଥିବ। ତେବେ ଏହାକୁ ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜର ଅନ୍ତର୍ଦେଶ ବୋଲି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ସେହିପରି ଭାବେ ତ୍ରିଭୁଜର ଅନ୍ତର୍ଦେଶରେ ଆମେ ଏକ ବିନ୍ଦୁ ଚିହ୍ନଟ କରି ଏହାକୁ ଯଦି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା, ମନେକର ଆମେ ଏକ ବିନ୍ଦୁ ପି ନେଲେ, ସେହିପରି ଭାବେ ଆମେ ଆର ନେଇପାରିବା, ଏସ୍ ନେଇପାରିବା, ଏହିପରି ଭାବେ ଆମେ ଅନେକ ବିନ୍ଦୁ ଅନ୍ତର୍ଦେଶରେ ରଖି ଏହାକୁ ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିବା। ତେବେ ତ୍ରିଭୁଜର ବହିର୍ଦେଶ ବୁଝିବାକୁ ଗଲେ ତ୍ରିଭୁଜକୁ ବାଦ ଦେଇ ଏବଂ ଏହାର ଅନ୍ତର୍ଦେଶକୁ ବାଦ ଦେଇ ଆଉ ସମସ୍ତ ଅଞ୍ଚଳ ଯାହା ସବୁ ଆମେ ଦେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି, ଏଗୁଡ଼ିକୁ ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜର ବହିର୍ଦେଶ ବୋଲି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ଯେପରି ବହିର୍ଦେଶରେ ଆମେ ଏକ ବିନ୍ଦୁ ନେଇ ଏକ୍ସ ବୋଲି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି, ସେହିପରି ଭାବେ ୱାଇକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି। ଆଉ ଏକ କଥା ହେଉଛି ତ୍ରିଭୁଜ ଉପରିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ, ଯେପରି ମୁଁ ତ୍ରିଭୁଜ ଉପରିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ ଦର୍ଶାଇବା କ୍ଷେତ୍ରରେ ତ୍ରିଭୁଜର କୌଣସି ବାହୁ ଉପରେ ମୁଁ ବିନ୍ଦୁକୁ ନେଇ ଅର୍ଥାତ୍ ବିନ୍ଦୁକୁ ସୂଚିତ କରି ଦର୍ଶାଇବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଏ ସ୍ଥଳରେ ମୁଁ ଏମ୍କୁ ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛି, ସେହିପରି ଭାବେ ମୁଁ ଏମ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଦର୍ଶାଇବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିବି। ତ୍ରିଭୁଜର ଅନ୍ତର୍ଦେଶ କହିଲେ ତ୍ରିଭୁଜକୁ ଛାଡ଼ି ତ୍ରିଭୁଜ ମଧ୍ୟରେ ଥିବା ବିନ୍ଦୁ ସମୂହକୁ ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜର ଅନ୍ତର୍ଦେଶ ବୋଲି ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ ଏବଂ ତ୍ରିଭୁଜର ଅନ୍ତର୍ଦେଶରେ ବିନ୍ଦୁ ଗୁଡ଼ିକୁ ଆମେ ଅନ୍ତସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ ଗୁଡ଼ିଏ ବୋଲି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ସେହିପରି ଭାବେ ତ୍ରିଭୁଜର ବହିର୍ଦେଶକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାକୁ ଯାଇ ଆମେମାନେ କହିପାରିବା ଯେ କି ତ୍ରିଭୁଜ ବାହାରେ ଥିବା ବିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର ସମୂହକୁ ତ୍ରିଭୁଜର ବହିର୍ଦେଶ କୁହାଯାଏ ଏବଂ ତ୍ରିଭୁଜର ବହିର୍ଦେଶରେ ବିନ୍ଦୁ ଗୁଡ଼ିଏ ନେଇ ଚିହ୍ନଟ କରି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଏହାକୁ ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜର ବହିସ୍ଥ ବିନ୍ଦୁ ବୋଲି ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ତେବେ ଚାଲ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଇଁ ତ୍ରିଭୁଜର ପରିସରକୁ ବ୍ୟାପକ କରି ତ୍ରିଭୁଜ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଆଉ କିଛି ଅଧିକ ତଥ୍ୟ ହାସଲ କରିବା। ଏପରି ସ୍ଥଳରେ ଏ ବି ସି ତ୍ରିଭୁଜକୁ ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ତିନୋଟି କୋଣ ଦେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ ଆମେ କରୁଛନ୍ତି, ଯେପରି ଏ କୋଣ, ସେହିପରି ଭାବେ ବି କୋଣ ଏବଂ ସି କୋଣ। ତେବେ
जदि तुमको पचरा जाए कि ये कोणर सम्मुखीन बाहु किए तेबे एपरि स्थल रे आमे कही परिबा कि ये कोणर सम्मुखीन बाहु कहिले आमे बी सी को बुझिबा कार्य करि थाउ। सेही परि भाबे जदि बी कोणर सम्मुखीन बाहु पचरा जाए तेबे आमे पूर्व आधार रे उत्तर देला परि ए क्षेत्र में मध्ये आमे उत्तर देई परिबा जे कि बी कोणर सम्मुखीन बाहु कहिले आमे ए सी को पढ़ा कार्य करि थाउ। सी कोणर सम्मुखीन बाहु कहिले एपरि स्थल रे आमे ए बी को बुझिबा कार्य करि थाउ। सेही परि भाबे विपरीत आधार मध्ये याकु बुझा जाई पारे जेपरि बी सी बाहु रो सम्मुखीन कोण कहिले आमे ए कोण को बुझिबा कार्य करि थाउ। सेही परि भाबे ए सी बाहु रो सम्मुखीन कोण कहिले आमे बी कोण को बुझिबा कार्य करि थाउ एवं ए बी बाहु रो सम्मुखीन कोण कहिले आमे सी कोण को बुझिबा कार्य करि थाउ। ए सी बाहु रो दर्घ्य जदि आमे लेखिबा कार्य करू तेबे यहाँ को आमे छोट बी लेखिबा कार्य करि थाउ। तेबे यहाँ को आमे किपरि भाबे करि थाउ जेहेतु ए सी बाहु रो सम्मुखीन कोण कहिले बी कोण को बुझिबा कार्य करि थाउ तेबे ए स्थल रे आमे बड़ बी स्थल रे आमे एठी छोट बी लेखिबा कार्य करि पारिले। तेबे तुमे वर्तमान कहि पारिबो जे कि बी सी बाहु रो दर्घ्य को लेखिबा कार्य कले एपरि स्थल रे आमे ए को लेखिबा कार्य करि पारिबा जेहेतु बी सी बाहु रो सम्मुखीन कोण आमे ए कोण को पढ़ा कार्य करूले एवं ए स्थल रे आमे बड़ ए लेखिबा कार्य करिदेले अर्थात बी सी बाहु रो दर्घ्य को स्थिर करिबा दिगरे आमे एटी छोट ए लेखिबा कार्य करि पारिले। सेही परि भाबे ए बी रो दर्घ्य लेखिबा कार्य कले आमे सी बोली लेखिबा कार्य करि पारिबा। ए बी सी त्रिभुज को पढ़ा कार्य करी बी सी बाहु उपर एक बिंदु डी चिन्हट करिचंती जहा कि बी सी बाहु रो मध्यवर्ती बिंदु अटे। एपरि स्थल रे बुझा जाई पारे जे कि बी डी रो दर्घ्य समान सी डी रो दर्घ्य तेबे ए ओ डी को आमे स्केल सहायता रे जोग कले ए डी रेखाखंड बा डी ए रेखाखंड बोली पढ़ा कार्य करि थाउ एवं उक्त बाहु को आमे मध्यम रूपे पढ़ा कार्य करि थाउ। डी बिंदु बी सी बाहु रो मध्य बिंदु पढ़ा कार्य करुचंती सेही परि भाबे ए सी बाहु रो मध्य बिंदु ई को पढ़ा कार्य करिबा एवं ए बी बाहु रो मध्य बिंदु एफ को पढ़ा कार्य करिबा बी ओ ई को जोग कले आमे एक रेखाखंड पाई थाउ एवं यहाँ को बी ई बोली पढ़ा कार्य करि थाउ। तेबे एपरि स्थल रे बी ई बाहु को आमे मध्यम रूपे मध्य पढ़ा कार्य करिबा। ठीक सही परि आधार रे सी ओ एफ को जोग करिबा द्वारा यहाँ को आमे सी एफ मध्यम पढ़ा कार्य करि थाउ। तेबे एपरि स्थल रे बुझिबा कार्य कले एक त्रिभुज रे अति कम रे एकटी मध्यमांकन संभव होउतबा बेले अति बेसी रे तीनोटी मध्यमांकन संभव होइता। एबे एपरि क्षेत्र रे आमे बुझिबा कार्य करिबा जे कि त्रिभुज रो एक बाहु रो मध्य बिंदु ओ उक्त बाहु रो सम्मुखीन शीर्ष बिंदु रो संयोजक रेखाखंड को त्रिभुजर गोटे मध्यमा कहा जाए। एपरि स्थल रे आमे ए बी सी त्रिभुज को पढ़ा कार्य करी ए डी मध्यमा बी ई मध्यमा एवं सी एफ मध्यमा पढ़ा कार्य करुचंती जो क्षेत्र रे ओ को आमे भर केन्द्र बोली कही थाउ। तेबे यही चित्रटी को स्केल ओ कंपास साहाज्य रे दर्शेबा को जाई प्रथमे आमे बी सी बाहु रो मध्य बिंदु चिन्हट करिबा कार्य करिबा। तेबे बी बिंदु रे कंपास मुन रखी
बी सी बाहुर अधारु अधिक नहीं आमे बी सी रेखाखंड उभय पार्श्वरे एक चाप अंकन करिबा। सेही परि भावे कंपास मुन को उठे आनी पुनश्च सी बिंदु रे रखिबा कार्य करिबा एवं एहाकु पूर्व आधार रे दुई पार्श्वरे अर्थात बी सी बाहुर उभय पार्श्वरे अंकित करिबा द्वारा चाप दुईटी छेद करिब। ए स्थल रे दुईटी बिंदु उत्पन्न हेब एवं एही दुईटी बिंदु को स्केल साहाज्य रे आमे संयोग करी बी सी बाहुर मध्य बिंदु पाई परिबा। तेबे एपरि क्षेत्र रे यहार नाम आमे डी दबा एवं ए ओ डी को स्केल सहायता रे जोग करिबा द्वारा आमे ए डी मध्यमा पढ़ा कार्य करदि त्रिभुज क्षेत्र में गोटे मध्यमांकन कार्य करने को कह जाए तेरे तुम्हें यहीपर भाव ये कार्यटी करदि त्रिभुज में आउ एक मध्यमा अंकन करने कार्य कहुए तेरे एपरी क्षेत्र में त्रिभुजर अनेक बाहु ए सी बाहू को आम समिखंड कार्य करवा अर्थात ए सी बाहुर मध्य बिंदु चिन्हट करवा। तेबे एपरी स्थल रे आगक बढ़ी ए बिंदु रे कंपास मुन रखिबा कंपास को अधारु अधिक नहीं ए सी बाहुर उभय पार्श्वरे आमे दुईटी चाप अंकित करिबा। सेही परि भाबे कंपास मुन को उठे आनी सी बिंदु रे रखिबा कार्य करी एहाकु आमे पूर्व आधार रे दुईटी चाप अंकन करिबा। तेबे एपरि स्थल रे आमे देखिया को पाइबा जे कि चाप दुईटी परस्पर को छेद करिची एवं एपरि स्थल रे आमे दुईटी बिंदु को जोग करिबा कार्य करी ए सी रो मध्य बिंदु स्थिर करिबा एवं एहाकु आमे पढ़ा कार्य कले ई बोली पढ़ा कार्य करिबा एवं बी ई को जोग करी आमे बी ई मध्यमा पढ़ा कार्य करिपारिबा। सेही परि भावे जदि तीनोटी मध्यमा अंकन करिबा कार्य कह जाय थाय तेबे एपरि स्थल रे आमे त्रिभुजर अनेक बाहु ए बी बाहु को समद्विखंड करिबा कार्य करिबा अर्थात ए बी रो मध्य बिंदु स्थिर करिबा। तेबे कंपास रो मुन जे कोनसे एक बिंदु रे स्थिर रखिबा कार्य करी कंपास को अधारु अधिक नबा एवं ए बी रेखाखंडर उभय पार्श्वरे चाप अंकन करिबा कार्य करिबा। सेही परि भाबे कंपास मुन उठे आनी आमे ए बिंदु रे स्थिर रखी चाप अंकन करिबा द्वारा चाप परस्पर को छेद करिबो एवं दुईटी बिंदु ए स्थल रे उत्पन्न हेबो एवं उक्त दुईटी बिंदु को स्केल साहाज्य रे जोग करिबा द्वारा आमे ए बी बाहुर मध्य बिंदु पाई परिबा। तेबे यही मध्य बिंदुर नाम आमे एफ दबा। वर्तमान सी बिंदु ओ एफ बिंदु को स्केल साहाज्य रे जोग करी यहाँ को आमे सी एफ मध्यमा बोली पढ़ा कार्य करी परिबा। तेबे आमे ए स्थल रे देखु चांती जे कि तीनोटी मध्यमा परस्पर को गोटे बिंदु रे छेद करी चांती तेबे एपरि स्थल रे उक्त बिंदु को आमे ओ बोली पढ़ा कार्य करिबा एवं यहाँ को आमे भर केन्द्र बोली बुझिबा कार्य करिबा। आमे ए स्थल रे एक त्रिभुज ए बी सी को पढ़ा कार्य करू चांती एवं जो क्षेत्र में ए डी लंब बी सी पढ़ा कार्य करूँ अर्थात बुझा क्षेत्र में आम बुझी था जे कि ए डी बी कोणर परिमाण एवं ए डी सी कोणर परिमाण 90 डिग्री होता है तेरे एपरी क्षेत्र में आम ए डी को उच्चता बोली पढ़ा कार्य करे उच्चता आम कौन बुझे त्रिभुजर एक शीर्षरु विपरीत बाहु प्रति अंकित लंबर दैर्घ्य को त्रिभुजर उच्चता कहा जाए आम मैंने पूर्वाधार बुझुवा चित्रटी को स्केल और सेट स्क्वायर साहाज्य अंकन करने कार्य कले
ए कार्य आमे किपरि भाबे करि परिबा तेबे प्रथमे आमे बी सी बाहु सहित स्केल टिकु लगे रखिबा कार्य करिबा जेपरि बी सी बाहु को लागि या ठीक तळे रही पारुथिबो एवं यहा परे गार उपरे आमे सेफ स्क्वायर को एही परि भाबे रखिबा कार्य करिबा एवं सेट स्क्वायर टी ए बिंदुर निकटवर्ती होइथिबो तेबे ए बिंदु सहित सेट स्क्वायर को लगे रखिबा कार्य करि सारिबा परे आमे एक रेखाखंड अंकन करिबा एहा बी सी बाहु को एक बिंदु रे छेद करिबो एवं एहा को ए डी बोली पढ़िबा कार्य करिबा जेउ स्थल रे ए डी सी कोणर परिमाण एवं ए डी बी कोणर परिमाण 90 डिग्री होइथाय तेबे ए परि क्षेत्र रे आमे ए डी को उच्चता रूपे पढ़िबा कार्य करिथाउ त्रिभुज रे सर्वमोट 3टी उच्चता थाए जदि आउ एक उच्चता को आमे दर्शेबा कार्य करिबा तेबे भी मध्य आमे एही परि आधार रे एहा को करि परिबा ताले चलो वर्तमान पई आमे आउ एक उच्चता अंकन करी देखिबा कार्य करिबा तेबे एपरि क्षेत्र रे आमे ए सी बाहु सहित स्केल को लगेई रखिबा कार्य करिबा जेपरि एहा ए सी रो ठीक तळु को लागिकरी रहिथिबो एवं सेट स्क्वायर को गार उपरे रखिबा कार्य करिबा आमे एही परि भाबे बी बिंदु सहित सेट स्क्वायर को मिलेबा कार्य करिबा एवं बी बिंदु सहित सेट स्क्वायर को लगे रखिबा कार्य करी आमे एक गार टाणिबा एवं एहा को आमे बी ई बोली पढ़िबा कार्य करिबा बी सी कोणर परिमाण बी ए कोणर परिमाण 90 डिग्री हेइ पारिबो तेबे एपरि क्षेत्र रे बी को मध्य आमे उच्चता रूपे पढ़िबा कार्य करिबा ठीक सेही परि आधार रे मध्य आमे आउ एक उच्चता अंकन कार्य करि पारिबा ए बी बाहु सहित स्केल को लगे रखिबा कार्य करिबा एवं सेट स्क्वायर को गार उपरे एही परि भाबे रखिबा कार्य करिबा जेपरि सेट स्क्वायर धार सी बिंदु रो निकटवर्ती हेइ पारुथुबो अर्थात सी बिंदु सहित मिलेबा कार्य करी आमे गार टिए टाणिबा एवं एपरि क्षेत्र रे आमे ए बी उपरे एक बिंदु पढ़िबा कार्य करिबा जहाँ को आमे एफ बोली सूचित करिबा एवं सी एफ को आमे उच्चता रूपे पढ़िबा कार्य करिबा जेउ स्थल रे बी एफ सी कोणर परिमाण एवं ए एफ सी कोणर परिमाण 90 डिग्री होइथाय एपरि स्थल रे आमे 3टी त्रिभुज देखिया को पाउछंती प्रथमटी को सूक्ष्मकोणी त्रिभुज द्वितीयटी को समकोणी त्रिभुज एवं तृतीयटी को स्थूलकोणी त्रिभुज दर्शेबा कार्य करी सेथिरे ए डी उच्चता दर्शेबा कार्य करिसंती तेबे एपरि क्षेत्र रे आमे लक्ष्य करूछंती जे कि ए डी उच्चता रे ए बिंदु ओ डी बिंदु को छाडीबा परे यार अन्य समस्त अंश त्रिभुजर अंतर्देश रे अवस्थित अटे सेहि परि भाबे समकोणी त्रिभुज क्षेत्र रे आमे माने देखुछंती जे कि त्रिभुजर एक बाहुर दैर्घ्य जेपरि ए सी सहित एहा संपूर्ण भाबे मिसि जाइछि सेहिपरि भाबे तृतीय त्रिभुज क्षेत्र रे अर्थात स्थूलकोणी त्रिभुज क्षेत्र रे आमे बी सी बाहु को वर्धित करिछन्ति एवं एहा परे आमे ए डी उच्चता दर्शेबा कार्य करिछन्ति तेबे एपरि स्थल रे लक्ष्य कले ए डी उच्चता रे ए बिंदुटी को बाद देले उच्चतार अन्यान्य अंश गुड़िक त्रिभुजर बहिर्देश रे अवस्थित अछि PQR त्रिभुज रे D हेउछि QR रो मध्य बिंदु तेबे बुझिबा कार्य कले QD रो दैर्घ्य सहित DR रो दैर्घ्य समान एवं
BMR कोण समान होची 90 डिग्री अर्थात M कोणर परिमाण 90 डिग्री दिया जाय छी तबे ए परिस्थल रे केतक प्रश्न नै छथिं एवं यार उत्तर समाधान करिबा तबे PM बाहु त्रिभुजर केउ शीर्ष बिंदुरु केउ बाहु प्रति कोण कुआ जाय तबे ए परिस्थल रे आमे लेखिबा कार्य कले EM बाहु त्रिभुजर P शीर्ष बिंदुरु QR बाहु प्रति लंब सेई परिभावे PD बाहु त्रिभुजर केउ शीर्ष बिंदुरु केउ बाहु प्रति कोण अटे तबे एपरि स्थल रे लेखिबा कार्य कले जे कि PD बाहु त्रिभुजर P शीर्ष बिंदुरु QR बाहु प्रति मध्यम QM बाहु ओ MR बाहुर माप समान कि तबे एपरि स्थल रे उत्तर आसीबो नुहे अर्थात जेहेतु आमे डी की मध्यबिंदु रूपे पढ़ीबा कार्य करी चंती अर्थात एम को आमे मध्यबिंदु रूपे पढ़ीबा कार्य करी न थाउ तबे ए परिस्थल रे क्यू एम ओ एम आर रो माप समान हेबो नाही।